दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल सोनू मिश्रा मैथमेटिक्स में। तो चलिए आज एक बहुत ही बेहतरीन सा सवाल हम आपको सिखलाते हैं। सवाल कुछ इस प्रकार है। सवाल ये है आपका, कहता है 1 से 1500 तक लगातार अंकों को टाइप करने में एक टाइपिस्ट को टाइपराइटर के बटन को कितनी बार प्रेस करना पड़ेगा। सवाल ये है, अगर आप मान लो टाइपिस्ट हो और आपको बोला जाए कि आप लगातार 1 से 1500 तक अंक टाइप करिए, तो आपको कितनी बार अपने टाइपराइटर का बटन प्रेस करना पड़ेगा, दबाना पड़ेगा। ठीक है, तो ऐसे सवालों का मात्र एक सलूशन है, इकलौता सलूशन मैं आपको देता हूँ। वो ये है कि टाइपिस्ट सबसे पहले 1 से लेके 9 अंक तक टाइप करेगा और 1 से लेके 9 तक टाइप करने में टोटल 9 अंक होते हैं। कितने? 9 अंक होते हैं और एक अंक को, एक डिजिट को टाइप करने में एक बार प्रेस करना पड़ेगा। तो 9 नंबर है टोटल, तो यहाँ 9 बार प्रेस करना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद वो एंट्री मारेगा 2 डिजिट वाले नंबर में, 2 अंकों की संख्या में, जो स्टार्ट होती है 10 से और पहुँचती है 99 तक। ठीक है, तो इस दरमियान टोटल 90 डिजिट होते हैं। कितने? 90। आपको ये निकालने का तरीका पता होगा। 99 में से 10 माइनस करते हैं। ठीक है, 99 में से क्या करते हैं, 10 माइनस करते हैं और 1 प्लस कर देते हैं। क्यों? क्योंकि 10 को भी इंक्लूड करना है उसमें। ठीक है, तो टोटल 90 नंबर है और चूंकि ये 2 अंकों का है तो एक अंक को टाइप करने में 2 बार प्रेस करना पड़ेगा। तो 90 नंबर को प्रेस करने में 180 बार प्रेस करना पड़ेगा। ठीक है, और मुझे 1500 तक इसी प्रकार जाना है। तो अब टाइपिस्ट एंट्री मारेगा 3 डिजिट वाले नंबर में, 3 अंकों की संख्या में, जो शुरू होती है 100 से और पहुंचती है 999 तक। ठीक है, इस दरमियान टोटल 900 नंबर होंगे। ठीक है, और चूंकि एक नंबर को टाइप करने में 3 बार प्रेस करना पड़ेगा, तो ऐसे 900 नंबर हैं। इसको कंप्लीट करने में 2700 बार प्रेस करना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद टाइपिस्ट आ जाएगा 4 अंकों की संख्या में, जो शुरू होती है 1000 से और ख़त्म होती है 9999 पे, लेकिन टाइपिस्ट को मात्र 1500 तक टाइप करना है। तो इस दरमियान टोटल नंबर हो गए 501। 1500 में से 1000 घटा देना है और 1 जोड़ देना है। ठीक है, 501। और चूंकि सारे के सारे नंबर 4 अंकों वाले हैं, तो एक नंबर को प्रेस करने में 4 बार प्रेस करना पड़ेगा, क्योंकि सब के सब 4 अंक वाले हैं। तो इसको 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा कितना? 2004। ठीक है, इतनी बार टोटल क्या करना पड़ेगा? प्रेस करना पड़ेगा। मुझे क्या करना है? सबको अब जोड़ देना है। जोड़ने के बाद देखिए आंसर कितना आएगा। 9 4 13, 1 बच गया, 8 1 9, 7 1 8 और 2 2 4। 4893 बार उस टाइपिस्ट को टाइपराइटर का बटन दबाना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अगर आपके समझ में आ गया है तो आप मुझे बता दो कि अगर 1 से लेके 2500 तक टाइप करना होता तो कितनी बार प्रेस करना पड़ेगा। जल्दी से आंसर बताइए, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। और ऐसे ही आपको नई कॉन्सेप्ट और ट्रिक सीखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो चैनल पर अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।